अब शुरू शुरू अब देखिए ये 3 पाव आलू, 2 अदद प्याज कड़ी पकौड़ी के लिए, और 1 चम्मच सुर्ख मिर्च, और 1 चम्मच साबुत धनिया खुश्क। ये देखिए, और मीठा सोडा आधी चम्मच। अब इसमें हम डालेंगे ताज़ा धनिया और 3 अदद हरी मिर्च। ये देखिए, अब इसमें हम डालेंगे बस हम डालेंगे 1 चम्मच नमक। अब इसमें डालेंगे आटा, बेसन का आटा। अब इसको हम मिलाएंगे। अब इसमें हम डालेंगे पानी और इसको हम मिक्स करेंगे। पानी को देखना होगा कितना इसमें लगता है। बेसन और डालेंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा बेसन और डालेंगे ताकि ये अच्छी तरह तैयार हो जाए। अब देखिए ये तैयार हो गई है। अब इसमें डालेंगे हम तेल। जब ये तेल गर्म हो जाए हम इसमें डालेंगे पकौड़े। अब इसमें डालेंगे हम पकौड़ा चम्मच के ज़रिए। देखिए ये पकनी वाली है। ये 10 अफराद का है जो मैंने बनाया है, तो 10 लोगों के लिए है ये। पक गई है। अब हम इसे डालेंगे। देखिए अब इसमें हम और डालेंगे। अब पकौड़े बन गई है, इसके लिए हम अब डालेंगे। अब हम बनाएंगे कड़ी। अब हम इसमें डालेंगे 1 किलो दही, और अब हम दही को थोड़ा सा हिलाएंगे कि मिक्स हो जाए। अब इसमें हम डालेंगे बेसन 2 कप है, थोड़ा सा डालेंगे कि अच्छी तरह हल हो जाए। 2 कप छोटा बेसन इसमें डालेंगे, दरमियाना बड़ा कप तो क्या हुआ कुछ। अब हमने इसमें डाल दिया, दही में डाल दिया 2 कप बेसन। अब हम इसको हिलाएंगे, ये मिक्स हो जाए। और ये अच्छी तरह हल हो गई है। अब हम इसमें डालेंगे 1 चम्मच बेसन और 1 चम्मच सुर्ख मिर्च, आधा चम्मच हल्दी डालेंगे इसमें। उसको हम पीसेंगे, पीस करेंगे।
अच्छी तरह मिक्स करें कि इसमें गुठलियाँ ना हो। अब इसमें हम डालेंगे पानी 4 गिलास। अब हम इसमें 1 चम्मच प्याज डालेंगे और साथ 1 चम्मच जीरा। ब्राउन हो कभी ब्राउन हो जाए इसमें हम डालेंगे कड़ी मिक्सचर। इसलिए हमने तो अब थोड़ी सी डालें तो बाद में इसको हम तड़का देंगे। ये वही तेल है जिसमें हमने पकौड़े बनाए थे, वही इस्तेमाल करें, ज़ाया ना हो जाए। हमने डाल दिया इसमें कड़ी। अब हम इसे उबालने के लिए रखेंगे। जब इसका उबाला जाए फिर हम इसमें नमक डालेंगे। इसको हिलाते रहना है इसी की मिर्च छिलक ना जाए। अब इसमें हम डालेंगे 1 चम्मच नमक। अब उबाल आने वाला है, उबलने वाली है। हाँ, अब उबलने वाली है, देखिए। अब इसमें 1 गिलास और पानी डालेंगे। अब इसमें उबाल आने दें तो अब इसमें आधा चम्मच नमक और भी डालना है। अब ये उबल गई है, पक गई है। हम इसमें हम तड़का देंगे। अब इसमें हम पकौड़े डालेंगे। अब हम इसने चूल्हे से उतार दिया, सेट पर किया। अब इसमें हम डालेंगे पकौड़े। देखो कितना ज़्यादा बन गए ये, कितना खूबसूरत कलर मसालेदार। देखो ज़रूर ट्राई करें। अब हम इसको तड़का देंगे। तेल गरम हो गई है। अब इसमें डालेंगे 1 चम्मच लाल मिर्च। अब इसमें डालेंगे 1 चम्मच साबुत चने। 1 अदद कड़ी पत्ता, आप 2 भी डाल सकते हैं।
अब ये खाने के लिए तैयार हो गई है। अब उसको पकौड़े को लगा अब देखिए हम ये खाने के लिए तैयार हो गई है। नान खाने के साथ रोटी के साथ खा सकते हो। बहुत मज़ेदार इसको। तो ये लोग सब